नमस्कार दोस्तों, आज मेरे को कबाड़ में पड़े हुए मिले ये दो खराब बल्ब। तो चलिए आज हम इनको रिपेयर करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये जो दोनों के दोनों बल्ब है वो दोनों ही खराब है। तो चलिए इनको खोलकर चेक करते हैं। तो दोस्तों इनको खोलने के बाद मुझे पता लगा कि हाई वोल्टेज की वजह से इनकी एक एलईडीज खराब हो चुकी है। सिंपली दोस्तों मैं इस तरीके से इन दोनों एलईडीज को निकालकर इनको शॉर्ट कर दूंगा। अगर आप चाहो तो आप इसकी जगह दूसरी एलईडी भी लगा सकते हो। बट ये एक सस्ता सुंदर आसान जुगाड़ है। तो देख सकते हो मैंने इन दोनों को शॉर्ट कर लिया है। अब चलिए इनको चला कर देखते हैं। तो लीजिए दोस्तों, जो हमारा बल्ब है वो काफी अच्छी तरीके से चल रहा है। अब चलिए दूसरा वाला भी चेक कर लेते हैं। तो दूसरा वाला बल्ब भी हमारे काफी अच्छी तरीके से चल रहा है। तो लीजिए दोस्तों, बल्ब तो हमारे रिपेयर हो चुके हैं। लेकिन अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब कर लीजिए।